हेलो एवरीवन जदि आपण फैमिली रे क्या बारंबार सर्दी खासी थंडा कि आपणकर रनिंग नोज कि छिंक होउची कि आपणकर थ्रोट रे चेस्ट रे घड़ घड़ साउंड आसुची कफ होउची तो आपण गोटे होमियोपैथिक कॉम्बिनेशन यूज करके देखंतु जोटा होची AAA कॉम्बिनेशन हमर फर्स्ट होमियोपैथिक मेडिसिन होची एलियम सेपा 30 सेकंड हैला एंटिमटैट 30 एंड थर्ड हैला एकोनाइट 30 ए तीन मेडिसिन को समान क्वांटिटी रे आपण मिक्स करि दियंतु आ आपण को दिन रे 3 रु 4 थर यूज करंतु सकाळे थरे दीपहर को थरे संध्यारे थरे आ राति रे थरे यूज करके देखंतु देखिबे धीरे धीरे आपणकर जो कफ अछि सब बाहर कर दबो तापरे जो आपणकर सर्दी ठंडा होउची कम हे जिवो आपणकर चेस्ट रे जो थ्रोट रे जो घड़ घड़ साउंड आस्ति ता भी कम हे जाई थाए आपण यूज करके देखंतु ए कॉम्बिनेशन टा बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देई थाए आ हां फ्रेंड वीडियो भल लागिले प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करंतु थैंक यू।